बैकड्रॉप पे आप शानदार गेट देख रहे हैं, दिस इज द हैदराबाद निजाम गेट जो अजमेर दरगाह की मेन एंट्रेंस है। एंड यू गेस्ट इट राइट, हम है अजमेर में और मैं आई हूँ चेकआउट करने यहाँ का हिस्टोरिकल बाजार जिसको दरगाह बाजार के नाम से भी जाना जाता है। बट बिफोर यू डू दैट, डू चेक इन टू अ रियली नाइस होटल जस्ट लाइक आई डिड। इंडिया के हिस्टोरिकल बाजार्स को एक्सप्लोर करने का सिलसिला इस बार हमें लेकर आया था होली सिटी अजमेर में, जो कि राजस्थान में लोकेटेड है। ये शहर मेनली पॉपुलर है अपने 400 साल पुरानी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह की वजह से, जहां बड़ी तादाद में हर दिन दुनिया भर से विजिटर्स आते हैं टू पे देयर रिस्पेक्ट टू द ख्वाजा साहिब। अगर आप अजमेर विजिट कर रहे हैं, देन मेरवारा एस्टेट इज अ गुड अकोमोडेशन ऑप्शन यू कैन एक्सप्लोर बिफोर यू डिसाइड टू विजिट द दरगाह और द दरगाह बाजार। मेरवारा एस्टेट एक हेरिटेज प्रॉपर्टी है। इट ऑफर्स अ यूनिक वे ऑफ एंजॉयिंग राजस्थानी हॉस्पिटैलिटी इन अ ग्रैंड सेटिंग। हाय, आई हैव अ रिजर्वेशन बाय द नेम ऑफ पवलीन। थैंक यू। 150 साल पहले बनी इस बिल्डिंग से आज भी वो ओल्ड वर्ल्ड चार्म और ग्रैंडियर झलकता है जो शायद पहले हुआ करता था। आई कैन जस्ट इमेजिन हैविंग माय ब्रेकफास्ट हियर। दैट्स माय रूम। वाओ। Seems like they have done up an ancient haveli, but with a very royal, classy touch. And you can tell that by the sheer size of the room. Wow, ye sabse khoobsurat cheez hai is room mein, a full-length mirror. Which is essential for every woman, and I'm sure you agree. How am I looking? Mirwara rooms ke interiors aapko dete hain ek warm aur comfortable feeling. Aur yahan maujood hai all the amenities of modern living, which will make your stay memorable. और ये है द फेमस आना सागर लेक ऑफ अजमेर। वैसे लोग अजमेर दो वजहों से आते हैं, एक तो दरगाह शरीफ और एक ये लेक, पर मेरे रूम से तो ये लेक रोज दिखेगी। सो व्हाट आई एम लेफ्ट विद इज द दरगाह शरीफ, व्हिच इज एग्जैक्टली वेयर आई एम हेडेड। बट बिफोर दैट, अ क्विक मीटिंग विद द डायरेक्टर ऑफ दिस प्लेस। So what is this room about? This is the place where originally they used to have the meetings. This used to be the meeting room for the royal families. Oh really? And he, the highness, used to be sitting over here, and that's the reason why you have, you know, the setup of this whole room is not like a normal general lobby as you see in the other rooms and the other hotels. You that's know? Right. Yes, and then of course these Ravi Verma paintings is another great old architectural, you know, designing of the. It brings both the British and the Indian. Okay. That's the way. Yes, I can see that. It's a very clever amalgamation of the modern and the ancient architecture that you've done here. That is because it's got its own history. Okay. You know? And what is that? In 1887 was when this particular building was constructed. Okay. And this was done by the British. Mm-hmm. It was for the British High Commissioner, you know, as a guest house. Okay. And then, of course, later on, it went on to be the hosting the Britishers to live in this place. Oh, wow. And this was until about the 90s, when 1937, you had Mr. Sri Bahadur Bakhchand Soni, who actually purchased this. All right. And he reconstructed it in the sense of doing a lot of renovations. And it's not only from within, even from without, actually the outer skirts, if you see out of this building, we had a small little school. There was a television center. All right. And they had to evacuate all of them, including a lot of families. It's already such an enormous area. Yes, I'm sure if you have really, you know, gone around and seen the places,
And there is a lot of history behind every room. But you know what I'm really looking forward to is the Dargah Bazaar. I've heard so much about it. It's a religious place. Uh-huh. And it's nothing like, you know, a Hindu or a Muslim. Everybody comes in here. Okay. And they say your wishes can be fulfilled. So I'm sure you should have a lot of wishes to be fulfilled over there. Absolutely. I wonder if you've ever been there. I have never been there. And this is my first visit. So I plan to utilize every second of my time. I'll go to the Dargah Sharif, go to the bazaar. Do you have any recommendations? Where else should I go within the bazaar? No, I don't really have anything, but every shop is as good as the other, I can say. Well, and there you have it. Every shop is as good as the other. So this is a must visit when absolutely. You come to Ajmer. And there again, there is a lot of history in the Dargah itself. Wow. And if you know, during the recent bomb blast that happened over there, yes. You can see the floor that is completely destroyed. Oh gosh. But there's nothing that's happened. It's only discolored. That is the power, I guess, of any celestial... Of course, it's the power of God that absolutely, exists in that absolutely. Area. Absolutely. Crowd, hustle bustle, lots of colour and a mela-like atmosphere perfectly describes this lively bazaar. कहा जाता है कि ये बाजार कई साल पुराना है जब से ख्वाजा साहब की दरगाह है शायद ये तब से ही यहाँ पर मौजूद है. Maybe the shopkeepers here can tell exactly how old this Dargah Bazaar is. Hello sir. Hello, come madam. कितनी पुरानी मार्केट है ये? ये मार्केट कम से कम 400 साल पुरानी है. 400 साल पुरानी है ये मार्केट. My God. लेकिन जिस तरह से अभी रिनोवेट हुआ है, हाँ. अभी डेवलपमेंट हुआ, वो पहले नहीं था. हाँ. पहले सिंपल सा मार्केट था. अब तो बहुत ज़्यादा हो गया क्योंकि ये टूरिज्म मार्केट हो गया है. इंटरनेशनल टूरिस्ट यहाँ आते हैं. और कितनी शॉप्स हैं यहाँ दरगाह बाजार में? दरगाह बाजार में कम से कम दरगाह के एडजॉइनिंग जो बाजार हैं सारे, हाँ. उसमें 1000 दुकानें आप मान लीजिए. क्या कंट्रीब्यूशन रखती है ये मार्केट, कितनी इम्पोर्टेंट है? 60-70% जो इकोनॉमी है वो ख्वाजा साहब की वजह से यहाँ निश्चित रूप से प्रभावित होती है. बाकी के जो लोग हैं वो यहाँ सर्विस मैन है, रेलवे का बड़ा कारखाना है, हाँ. उसके अलावा यहाँ कोई ज़्यादा इंडस्ट्रीज वगैरह नहीं है. अच्छा. तो टूरिस्ट मार्केट ही है ज़्यादातर. तो मतलब हिस्टोरिकली ही नहीं बल्कि इकोनॉमिकली भी ये मार्केट बहुत ही इम्पोर्टेंट है. इसमें कोई दो राय नहीं है, हिस्टोरिकल तो है ही, नेचुरल है. जब से अकबर आए हैं हाँ. तब से ये मार्केट चल रहा है और तब से ही ख्वाजा साहब का करिश्मा कुछ ज़्यादा ही चमत्कार है. जो लोग यहाँ मन्नत मानते हैं वो उनकी मन्नत भी, उनकी इच्छाएँ भी पूरी हो जाती है सच्चे दिल से. हाँ, सच्चे दिल. दरगाह बाजार के इतिहास की खोज में हम आ गए हैं इस जेम्स एंड ज्वेलरी शॉप में, जिसके ओनर प्रोफेसर सुशील पत्नी हमें बता रहे थे न सिर्फ बाजार के बारे में बल्कि अपने शॉप से बिकने वाले मशहूर आइटम्स के बारे में भी. चलिए, तो जो आपकी एक्सपर्टीज है ज्वेलरी में वो यूटिलाइज करते हैं. कुछ अच्छा दिखाइए मुझे. फैशन में आजकल सब तरह का है. ये कंगन भी बड़े फैशन में चलते हैं, मेटल के भी हैं और लाख के भी हैं. वाओ, दैट इज वन थिक बैंगल. ओके, और एक वो कहते हैं ना आजकल बहुत पॉपुलर जोधा अकबर ज्वेलरी, वो दिखाइए प्लीज. आई ऑल्सो फील लाइक बींग अ प्रिंसेस फॉर अ डे. ये है जोधा अकबर सेट. अकबर सेट कहलाता है, काफी फिलावट वाला है. सब अमेरिकन डायमंड का है. अच्छा, तो ये यहाँ पे काफी मिलता है यहाँ पे जोधा अकबर सेट्स वगैरह? ये आपकी दुकान की स्पेशलिटी है? हमारी दुकान की स्पेशलिटी है गुजरात और महाराष्ट्र वाले हैं, वो खूब इसको ले जाते हैं. दिस फील लाइक अ सॉलिड पीस ऑफ ज्वेलरी. आई डू फील लाइक अ प्रिंसेस. बहुत बढ़िया, ब्यूटीफुल. बहुत बढ़िया, ब्यूटीफुल. तो ये मेरा हो गया बिल्कुल.
इस बाजार का कनेक्शन बादशाह अकबर से सदियों पुराना है। It is said that Akbar used to make pilgrimage to Dargah from Agra once a year, and that is when Ajmer emerged as one of the most important centers of pilgrimages in India. Thousands of pilgrims from all over the country as well as outside visit Ajmer every day to pay their respect to the Khwaja Sahib, thus making this place a major tourist attraction. ऐसे ले लीजिए चादर पुल वगैरह दरगाही जाएंगे ना आप? यहाँ से लेना? जी हाँ यहाँ रख दीजिए। अच्छा तो अंदर नहीं ले सकते? दरबाशी की दुकानें हैं दरगाह कमेटी की, यहीं से ले लीजिए। अच्छी बात है, हम दरबाशी के लोग हैं। अच्छा आप लेके जाएंगे अंदर? जी हम दरगाह के खादिम लोग हम ही हैं। जी तो कितने खादिम लोग होते हैं ऐसे? यहाँ 5,000 लोग हैं दरबाशी के। अच्छा 5,000 खादिम होते हैं? जी हाँ। तो आप क्या काम होता है? हमारा काम है आपके हक में दुआ करना, दरबाशी में दर्शन कराना, हाजिरी कराना, यह सब हमारा ही काम है बाबा साहब। तो जितने लोग दरगाह बाजार में आते हैं आप उन सबको अंदर लेके जाते हैं? जी सबको, जितने भी लोग तमाम लोग जहाँ से भी आते हैं सब सबको दर्शन कराने का हाजिरी कराने का काम हमारा ही है। तो आप मतलब रॉयल फैमिली में? जी हाँ, चिश्ती फैमिली से। अरे हम सब एक दादा की औलाद हैं, हजरत फखरुद्दीन गुर्दुजी रहमतुल्लाह अलैह की औलादों में से हैं। क्या क्या लेके जाना पड़ता है अंदर? ये सब फूल चढ़ता है, सब दर्शनों में काम आते हैं, फूल है, चादर है, अगरबत्ती वगैरह सब ये दर्शनों में काम आते हैं। तो ये दरगाह बाजार में इतने सारे लोग, इतनी भीड़ हमेशा रहती है क्या? जी हाँ, यहाँ पर दरबार में सब गरीब नवाज के चाहने वाले हैं, आशिक हैं, सब दरबार में आते हैं, सब आस्था रखते हैं गरीब नवाज। जो भी अजमेर आता है उसे ख्वाजा साहब के दर पर जियारत करने जरूर जाना चाहिए। इन फैक्ट दी आइडियल वे टू गो अबाउट इट इज टू विजिट द दरगाह शरीफ फर्स्ट, और फिर निकलते वक्त थोड़ी बाजार की रौनक को भी देख लिया जाए। दरगाह बाजार क्रॉस करने के बाद एक मैसिव निजाम गेट के जरिए यू विल रीच द फर्स्ट कोर्टयार्ड ऑफ द दरगाह। आई एम अबाउट टू एंटर इनटू द शाहजहानी गेट बिल्ट बाय शाहजहान, जो इस दरगाह का पुराना गेट हुआ करता था। एज यू कैन सी दिस गेट हैज बीन मेड वेरी ब्यूटिफुली विद वेलकमिंग पर्शियन फ्रेजेस ऑन द टॉप। दरगाह के अंदर आपको दो बड़े बड़े डेग मिलेंगे जिसे मुगल बादशाह अकबर और शाहजहां ने दान में दिए थे। आ गया हूँ तेरे दर पे हिंदल वली, मेरी बिगड़ी बनाना या ख्वाजा पिया। इसे कहते हैं छोटी डेग। ऐसी एक बड़ी डेग भी है, यहाँ पे लोग आते हैं, जो विजिटर्स आते हैं अपनी ऑफरिंग्स डाल के जाते हैं इन द फॉर्म ऑफ कैश और काइंड। Like I put some cash, but people put चावल के दाने, आटा, जिसका शाम को निकाल कर लंगर भी बनता है। So I'm gonna wait till the evening to have the yummy लंगर। दरबार चिश्तिया के नजारों में यूं लगे। दरबार चिश्तिया। भैया ज़ियारत के लिए फूल दे दीजिए। दरगाह इज वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर पिलग्रिमेजेस अराउंड द वर्ल्ड, क्योंकि ये सूफी सेन ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की मज़ार है। कहते हैं कि यहाँ पे सच्चे दिल से कोई मन्नत मांगी जाए तो वो ज़रूर पूरी होती है। मजबूर है तेरी शान सकावत मशहूर। ये मैंने जन्नती दरवाजे पे मन्नत मांगी है, जो ख्वाजा साहब का हुजरी दरवाज़ा होता था, एज इन ये यहाँ पे आराम किया करते थे और इस दरवाजे से निकलते थे। कहते हैं ना कि दिल से मन्नत मांगी जाए ज़रूर पूरी होती है,
दिस इज द प्लेस। That was such a holy and spiritual experience. वो मज़ार पे माथा टेकना, धागे से मन्नत मांगना, it all felt so beautiful. And I felt that I'm more connected to God than ever. So let's continue the spiritual journey. Follow me. और जब आप दरगाह में ज़ियारत करने आए हैं, then do sit and listen to beautiful songs sung in praise of Khwaja Sahib. It's a different kind of experience altogether, which you should not miss at any cost.